Stop! Stop! देखिए, जो फेक स्नीजेस होती है ना, वो ये होती हैं। अच्छा अच्छा। और जो रियल स्नीजेस होती हैं वो ये होती हैं। हेलो एवरीवन, वेलकम और वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? और आज मैं फिर से लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक चैलेंजिंग वीडियो। एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और ये है नोज़ ब्लोइंग चैलेंज, जस्ट लाइक स्नीजिंग चैलेंज। तो बस नाम थोड़ा सा डिफरेंट है इसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो अपने इस चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए मैंने ली है यहाँ पर एक करी लीफ है और मैच स्टिक। इस बार मैंने मैच स्टिक ली है, लास्ट टाइम मैंने ईयरबड ली थी। तो देखते हैं कि इससे आती है स्नीज़ या नहीं आती है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस करी लीव्स की डंडी से। तो आ गई मुझे छींक और मेरी आँख में भी आंसू आ गए। तो चलिए दूसरी नोज़ होल में ट्राई करते हैं। अभी आ रही है रास्ते में। तो करी लीफ से हो गया काम। चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। ये है मैच स्टिक। धूपबत्ती में मैच स्टिक निकलती है, वो है ये मंगलदीप मैच स्टिक। तो जो मैच स्टिक मैं नोज़ ब्लोइंग के लिए यूज़ करूँगी उसको फिर नहीं रखूँगी इसमें वापस, क्योंकि पूजा की है। तो चलिए इससे करते हैं अब। आई थिंक इससे मैं वन एंड ओनली हूँ जो मैं मैच स्टिक से कर रही हूँ। आई थिंक किसी ने भी नहीं किया है अभी तक मैच स्टिक से। तो सबसे पहले उल्टी साइड से करेंगे, जहाँ पर मसाला नहीं लगा हुआ, जिधर मसाला लगा है उसकी उल्टी साइड से करते हैं स्टार्ट।
आँखों में आंसू आ गए। आई डोंट थिंक मुझे इससे आएगी, तो दूसरी तरफ से करते हैं जहाँ पर मसाला लगा हुआ है, वहाँ से स्टार्ट करते हैं। एंड इट्स वेरी हार्मफुल, प्लीज़ इसे घर पर बिल्कुल मत कीजिए। तो आते आते रह जा रही है, आते आते। मेरी नाक में बहुत तेज़ झंझनाहट हो रही है। सबके दांतों में होती है, मेरी नाक में हो रही है इस डंडी को और मैच स्टिक को डालने से। It's coming. और जो लोग भी कमेंट करते हैं कि फेक स्नीजेस हैं, तो सबको पता चलता है कि कौन सी फेक है कौन सी रियल है। जब मुझे नहीं आती है तो मैं ऐसे नहीं करती हूँ कि आँची आँची करती हूँ। जब आप फेक करते हो तो अच्छी, इससे ज़्यादा तेज़ी से आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। मुझे मेरा ये है कि मेरे को एक बार छिका है तो फिर मुझे आती ही रहती है, तो मैं फ़ेक तो बिल्कुल कर ही नहीं सकती, सारी मेरी रियल ही हैं। और इससे मुझे नहीं आ रही तो इससे मैं क्विट कर देती हूँ, क्योंकि इससे आ ही नहीं रही है। काफ़ी बार मैंने ट्राई कर लिया है और एक बार लास्ट टाइम और ट्राई कर लेती हूँ। सो दिस इज़ द लास्ट टाइम। इससे मुझे नहीं आ रही है, मैच स्टिक से नहीं आ रही है। मैंने मसाले वाली तरफ से भी देख लिया और सिंपल जहाँ पर मसाला नहीं है वहाँ से भी देख लिया, और वो नीचे गिर गई। और इससे मुझे आई थी, डंडी से आई थी। तो इससे एक बार और ट्राई कर लेते हैं वीडियो ख़त्म करने से पहले। इसको तो डालती आ जाती है। आप लोग सोचोगे कि मैंने दुपट्टा क्यों ले रखा है, क्योंकि हैंगी मुझे नहीं मिला। ओके, सो दैट्स इट। ओके, सो दिस इज़ ऑल अबाउट टुडेज़ वीडियो। कैसा लगा आपको कमेंट करिएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। बाय बाय।